अस्सलाम वालेकुम यार, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? मैं मोहम्मद अरसलान तो सर पे यूट्यूब चैनल डॉक्टर अरसलान। अच्छा मरका मैं एकना खोजा डेयरी फार्म दे उते इतना जरा ता गाबा एको रात मुतरा थिया खड़े रात मुतरा एको अंग्रेजी दे जादन ब्लैक क्वार्टर इजे क्या निशानियां हुनन अलामत ये क्या हुनन ए तो रसेसो इजा अलामत ये हुनन के हिता टेंपरेचर माल रे बहुत तेज होंदे टेंपरेचर 105 छी देते होंदे वाला जरा ता छोटे पेशाब जो खून आंदे ता टेंपरेचर अच्छा ये बार टेंपरेचर 106 देते इको टीके लेने पे इंशाल्लाह ओले दे मरे मतलब माल माल दी वीडियो पर सारे माल दी जाए तस्वीर नहीं बीच अच्छा ये बार असा उड़ी को टीके लार तन कीटो जड़ टीका लेसे ते ऑक्सी लेसे इंशाल्लाह आधा घंटा सा रेस्ट करसु आधा घंटा के बाद वला को जरा ता फैक्ट्री पैनल लेसु उदनाल ए इंशाल्लाह रात बुतरा कंट्रोल थी वैसी बाकी ये को जरा ता हित गुड़ दी लस्सी पिलावणी है गुड़ दी लस्सी वला जरा ता गन्ने दा रस जूस पिलावणे को इदनाल ए इदे गर्मी शर्मी सेट थी सी अल्लाह दे हुक्म नाल रख दे टीका ला जनो बॉडी को जा अच्छा मरगा को हुन जरा ता फैक्ट्री बैनर लार देसे ते लाल को लिक्विड पैराफिन प्रेस हो आधा घंटे घंटे के बाद इंशाल्लाह एक प्रेस हो नाल को गुड़ दी लस्सी अपने पे इदा गन्ने दा जूस पिलाने पे को ये इंशाल्लाह हूँ टेम्परेचर ने चेक किते 103 पे आखिर टेम्परेचर डाउन थी है ये उम्मीद है जो घंटा घंटा इंशाल्लाह चरा भी करे सी ये सेट थी सी वला को ठीक है सवेरे रिपीट करे सो तो नाल को वला ताकत ठीक है लेने ये इंशाल्लाह सेट थी सी अच्छा बरका है को गन्ने दा जूस पिलाने पे अरे अरे चल जी बिल्कुल आप क्या पे पीना पे बिल्कुल नहीं भाई इंशाल्लाह घंटा घंटा तक सेट थी वैसी